हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल लास्ट नाइट स्टडीज़ में। आज के वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान हाई कोर्ट के एलडीसी एग्ज़ाम से जुड़े हुए आपके सभी सवालों के जवाब देने की। जैसा कि हमने हमारे चैनल पे पहले भी राजस्थान हाई कोर्ट के एलडीसी एग्ज़ाम से रिलेटेड वीडियोस डाले हैं, टाइपिंग टेस्ट डिटेल, स्पीड टेस्ट, एफिशिएंसी मॉक टेस्ट किस तरह से होगा। तो काफ़ी स्टूडेंट्स ने काफ़ी क्वेश्चंस पूछे। हमने कोशिश करी है कि हम सभी सवालों के जवाब दे सकें, फिर भी कुछ सवाल के जवाब देना छूट जाता है या मिस हो जाते हैं। तो हम आज के वीडियो में कोशिश करेंगे कि आपके सभी सवालों के जवाब दे सकें। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई डाउट हो इस एग्ज़ाम से रिलेटेड, तो आप हमें डायरेक्ट मेल करके पूछ सकते हैं lastnightstudy1@gmail.com पे। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो पूछा गया है और सबसे ज़्यादा जिन सवाल पे सबको डाउट है कि टाइपिंग की जो लैंग्वेज होगी वो कौन सी होगी, हिंदी होगी या इंग्लिश होगी या ऑप्शन मिलेगा। तो जैसा कि देखिए कि कपिल कंवरिया ने पूछा टाइपिंग हिंदी में या इंग्लिश में या बोथ लैंग्वेज। गुंजन चारण ने भी सेम ही पूछा है। भावना तलरेजा ने पूछा सर टाइपिंग हिंदी में है इंग्लिश में। रॉक्सिनो ने कहा है सर लास्ट ईयर जो एलडीसी एग्ज़ाम था वो हाई कोर्ट के लिए था, इसलिए उसमें टाइपिंग ऑप्शनल लैंग्वेज थी, बट 2017 सेशन कोर्ट है तो इसमें क्या भी टाइपिंग चॉइस से मिलेगी हिंदी और इंग्लिश। तो जी हाँ, इसमें आपको टाइपिंग के लिए ऑप्शन मिलेगा हिंदी या इंग्लिश। जब आप टाइपिंग के लिए बुलाए जाएंगे तो आपको टाइपिंग सेंटर पे आपसे पहले पूछ लिया जाएगा कि आपको हिंदी में करनी है या इंग्लिश में। फिर उसके अकॉर्डिंग ही आपका पूरा टाइपिंग टेस्ट होगा, स्पीड टेस्ट प्लस एफिशिएंसी टेस्ट। फिर एक और सवाल ऐसे आता है कि सर फाइनल कट ऑफ पेपर प्लस टाइपिंग होगी या नहीं। तो जी हाँ, फाइनल कट ऑफ जो होगी वो आपके टोटल मार्क्स मिला के होगी, यानी रिटर्न के जो सारे होगी और प्लस टाइपिंग के, यानी 200 नंबर जो आपका रिटर्न एग्ज़ाम हुआ था उसके प्लस 100 नंबर जो आपकी टाइपिंग का होगा उसके मिला के एक फाइनल कट ऑफ जारी होगी। फिर एक क्वेश्चन और आता है, जैसे नीरज कश्यप ने पूछा कि सर टाइपिंग कीबोर्ड से होगी या टाइपराइटर से। तो आपको कंप्यूटर पे बिठाया जाएगा, आपको सिस्टम पे, उस पर एक सॉफ्टवेयर होगा इंस्टॉल्ड, आपको उस पर टाइपिंग टेस्ट पूरा देना है। फिर और जैसे क्वेश्चंस हैं कैंडिडेट्स के कि जैसे भास्कर सुभाष ने पूछा कि सर कुछ बोल रहे हैं कि टाइप किया हुआ नहीं देंगे, वो लेटर देंगे और हमें वो लेटर खुद टाइप करना है। या सर टाइपिंग टेस्ट में पेपर देंगे या सॉफ्टवेयर देखकर, जैसे टाइपिंग टेस्ट कंप्यूटर स्क्रीन पर देख के देना होगा या पेज पे। तो आपको जैसा कि मैंने अभी बताया कि आपको कंप्यूटर पे बिठाएंगे, सॉफ्टवेयर पे आपको सॉफ्टवेयर पे एक रिटर्न पैराग्राफ होगा जैसे स्पीड टेस्ट के लिए, आपको सेम टू सेम एग्जैक्ट नीचे की सेकंड स्क्रीन पे, मतलब उसी की उस पर आपको टाइप करना है, सेम एग्जैक्ट देख के। कोई पेपर वर्क नहीं होगा, कोई पेपर नहीं मिलेगा, आपको कंप्यूटर पर देख के ही वहीं पर आपको टाइप करना होगा। फिर एक क्वेश्चन जैसे आता है कि विक्रम प्रताप ने पूछा सर जी टाइपिंग टेस्ट में 80 अबव मार्क्स लाने का पूरा प्रोसेस और पूरी ट्रिक बताओ, मेहनत हम करेंगे, आप प्लीज़ सही वे बताओ। तो इसके लिए भी हमने एक अपना टाइपिंग का आपको ट्यूटोरियल हमने अपलोड कर रखा है। उसमें आपको किस तरह से मतलब टाइपिंग करनी है और क्या टेक्निक होनी चाहिए या किस तरह से आप अपनी टाइपिंग स्पीड सुधार सकते हैं, उसके लिए हमने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड कर रखा है, आप उससे हेल्प ले सकते हैं। फिर एक क्वेश्चन जैसे मनीष भाटी ने पूछा है कि सर आई हैव नो RSCIT सर्टिफिकेट व्हेन आई फिल द एप्लीकेशन फॉर्म, बट नाउ आई हैव RSCIT सर्टिफिकेट, इफ़ आई क्लियर दिस एग्जाम देयर इज़ नो प्रॉब्लम रिगार्डिंग दिस कंप्यूटर सर्टिफिकेट। तो जैसा कि हाई कोर्ट ने अपनी क्वालिफिकेशंस नोटिफिकेशन में मेंशन की थी कि आपको जो उन्होंने नोटिफिकेशन मांगी है और जिस डेट को आप फॉर्म भर रहे हैं उस डेट तक आपके पास होनी चाहिए। जैसे कि अगर आप आज की तारीख देख लीजिए कि जैसे 12 अगस्त को आप फॉर्म भर रहे हैं और नोटिफिकेशन में बोला गया कि आपके पास 12 अगस्त तक ये चीज़ होनी चाहिए, तो आपके पास है तो आप उस चीज़ के लिए एलिजिबल हैं। और अगर आप पास करते हैं तो एट द टाइम ऑफ द डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बट जैसे कि आप आज 12 अगस्त को फॉर्म भर रहे हैं और आपको लगता है
कि मेरी 1 सितंबर को अगर सर्टिफिकेशन कंप्लीट हो रहा है या डिग्री कंप्लीट हो रही है और 1 तारीख को मिलेगी और आपने आज फॉर्म भर दिया, बट आपका डिग्री अलॉटमेंट 1 सितंबर शो होगा, तो आप उसके लिए आपको दिक्कत हो सकती है एट द टाइम ऑफ द वेरिफिकेशन। वो आपके डॉक्यूमेंट्स रिजेक्ट कर सकते हैं। फिर जैसे राहुल शेखावत ने पूछा है कि जिस वर्ड को बोल्ड या इटैलिक करना वो पैराग्राफ में 2-3 बार हो तो सभी को बोल्ड करना है या किसी एक को। तो देखिए, जैसा कि अगर जैसे किसी वर्ड को बोल्ड या इटैलिक करने को देंगे तो वो एक यूनिक वर्ड होगा पैराग्राफ में, वो एक बार ही होगा, वो रिपीटेटिव नहीं होगा। जैसे किसी भी वर्ड को बोल दिया, जैसे कि डिमोनेटाइजेशन वर्ड हो गया कोई पैराग्राफ में, तो डिमोनेटाइजेशन एक बार ही होगा जिसको बोल्ड या इटैलिक करना है। फिर जैसे एक और क्वेश्चन है नेहा राठौर का कि सर लेटर एडिटिंग में माउस यूज़ करना है या कीबोर्ड। तो आप लेटर एडिटिंग में आपको माउस भी होगा, कीबोर्ड भी होगा। आप माउस से क्लिक करके कीबोर्ड यूज़ कर सकते हैं, दोनों को साथ यूज़ कर सकते हैं। किसी भी तरह जर्नल कंप्यूटर जैसे आप यूज़ करते हैं वैसे कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है एडिटिंग में। फिर जैसे अब कैलाश मीना पूछे हैं सर ये कि टाइपिंग वर्ड गलत होने पर नेगेटिव भी होगी या कैसे होगी, कितने गलत वर्ड पर कितने सही वर्ड कटेंगे। तो देखिए, टाइपिंग में ऐसा नहीं होता कि सही वर्ड्स कट जाएं गलत पे। टाइपिंग इज ऑल अबाउट वर्ड्स पर मिनट, योर स्पीड एंड एक्यूरेसी। आपकी स्पीड अच्छी होगी और अगर आपकी थोड़ी गलतियां हैं तो वो नज़रअंदाज हो जाएंगी आपकी स्पीड के आगे। मगर आपकी स्पीड एवरेज है और आपने गलतियां ज़्यादा की हैं तो आपके मार्क्स कम आएंगे। जैसा कि आप एग्जांपल लीजिए, आपकी स्पीड है 45 वर्ड्स पर मिनट और आपने ना 5% मतलब वर्ड्स गलत लिखे हैं, आपकी एक्यूरेसी रेट 95% आ रही है, तो वो एक नेग्लेजिबल है कि आपको वो चीज़ को नेगलेक्ट कर देंगे कि हाँ इतना चलता है। बट आप माने कि अगर जैसे 27 वर्ड पर मिनट मिनिमम है और आपकी 30 वर्ड्स पर मिनट स्पीड है, बट आपकी जो एरर रेट है वो हाई है, यानी 10% और अबाउ, यानी आपने एक पैराग्राफ में 10 वर्ड्स या 12 वर्ड्स गलत करे हैं तो वो एक बार आपके लिए नेगेटिव हो जाएगा कि उसके में आपको मार्क्स कम मिलेंगे। फिर जिन कैंडिडेट्स के ज़्यादा हैं वो आपसे आगे निकल जाएंगे। तो इस हिसाब से होती है। टाइपिंग में ऐसा नहीं होता कि आपके नेगेटिव टाइप करने पे आपके जो सही वर्ड्स हैं वो काट लिए जाएं, ऐसा नहीं होता। वो प्री इंस्टॉल्ड सॉफ्टवेयर है, वो ऑटोमेटिकली आपकी एक्यूरेसी और वर्ड्स पर मिनट की स्पीड को कैलकुलेट करके आपके मार्क्स शो करता है। फिर एक भरत रमनानी का है, पहले उनके फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सर फॉर प्रोवाइडिंग दिस वीडियो। आई हैव वन डाउट एंड दैट द फॉर्मूला फॉर मेकिंग टाइपिंग टेस्ट इज 20 डिवाइडेड बाय 8000 इनटू कैंडिडेट स्पीड इन key depression per hour. According to the formula, if I type at the speed of 8000 key depression per hour, then will get only 20 marks. Am I right? तो जी हाँ, एक तरह से ये सही है, बट अगर आप 8000 की डिप्रेशन या 27 वर्ड्स पर मिनट करते हैं तो आपको 20 मार्क्स मिलेंगे। बट उसमें भी एक कंडीशन ये है कि आपकी एक्यूरेसी कितनी है। अगर आपकी एक्यूरेसी मतलब वर्ड्स गलत करने की ±5% तक है तो वो नेग्लिजिबल है। इससे अबाव मतलब 10% और अबाव 10-12% तो वो आपके लिए मतलब प्रॉब्लमेटिक हो सकती है आपके मार्किंग में और आपकी फाइनल कट ऑफ के लिए। फिर एक अंकुर अलवर ने पूछा है कि किसी भी कैटेगरी के विकलांग अभ्यर्थी की टाइपिंग टेस्ट तो नहीं होगा ना सर, चाहे वो आँख से हो या कान से या फिर पैर से विकलांग हो। तो जी हाँ, जैसे कि हाई कोर्ट की एलडीसी एग्ज़ाम की नोटिफिकेशन में क्लियरली मेंशन है कि जो फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट्स हैं उनका टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा, चाहे वो ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप हो, चाहे हियरिंग हैंडीकैप हो, चाहे विजुअली हैंडीकैप, किसी भी तरह के हैंडीकैप कैटेगरी में आने वाले कैंडिडेट्स का टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज के वीडियो से आपके काफ़ी सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। फिर भी अगर इन कोई रिलेटेड सवाल हैं तो आप उसे कमेंट कीजिए, हमें मेल कीजिए, हम कोशिश करेंगे कि इनके जवाब दे सकें। फिर भी हमने आज कोशिश करी कि आपके ज़्यादातर जो कॉमन सवाल हैं उनके जवाब दे सकें। थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर वीडियो। सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब चैनल लास्ट नाइट स्टडीज़।